अल्लाम बिस्मिल रहीम एक भिकारी ने एक बुज़ुर्ग के सामने दस्ते सवाल दराज़ किया और साथ ही दुआ दी अल्लाह ताला तुम्हें बादशाह बनाए बुज़ुर्ग ने उससे पूछा क्या तुम बादशाह बनना चाहते हो भिकारी ने हैरान होकर जवाब दिया जनाब मैं नस्लों का भिकारी मैं भला बादशाह कैसे बन सकता हूँ बुज़ुर्ग ने कहा चलो हम एक तजुर्बा करते हैं मैं तुम्हें बादशाह बनाने में कामयाब हो गया तो तुम मुझे हज करवाओगे और अगर मैं नाकाम हो गया तो मैं पूरी ज़िंदगी तुम्हारी कफालत करूँगा भिकारी मान गया बुज़ुर्ग ने उसे कहा कि तुम्हारी जेब में कितने पैसे हैं भिकारी ने पैसे गिने वो तीस रुपए थे बुज़ुर्ग ने उसे मिठाई की दुकान पर भेजा तीस रुपए की जलेबियाँ मंगवाईं सामने बेरोज़गार मज़दूर बैठे थे बुज़ुर्ग ने उसे हुक्म दिया तुम ये जलेबियाँ उन मज़दूरों में तकसीम कर दो बिकारी गया और जलेबियाँ मज़दूरों में बांट आया बुज़ुर्ग ने उसे साथ बिठाकर खाना खिलाया और हुक्म दिया तुम घर चले जाओ तीस दिन इंतज़ार करो और देखो अल्लाह ताला की तरफ से क्या पैगाम आता है भिकारी चला गया और तीसरे दिन दौड़ता हुआ बुज़ुर्ग के पास आया वो ख़ुशी से छलांगे लगा रहा था बुज़ुर्ग ने वजह पूछी भिकारी ने बताया मुझे पिछले महीने एक क्लर्क ने भीख में प्राइज़ बॉन्ड दिया था मैंने वो प्राइज़ बॉन्ड संभाल लिया आज वो बॉन्ड निकल आया मैं बैठे बिठाए तीन लाख रुपए का मालिक बन गया बुज़ुर्ग मुस्कुराए और उससे कहा ये बॉन्ड तुम्हारा नहीं उसका मालिक वो है जिसने तुम्हें ये बॉन्ड दिया था तुम इस बांड के मालिक को तलाश करो ये रकम उसे वापस कर दो और इंतज़ार करो अल्लाह की तरफ से क्या पैगाम आता है भिकारी को यह आइडिया बहुत बुरा लगा लेकिन उसके बावजूद उसने क्लर्क को तलाश किया और बांड लेकर उसके पास पहुंच गया क्लर्क भिकारी की ईमानदारी पर हैरान रह गया वो भिकारी के साथ दफ्तर से निकला डीसी ऑफिस गया वहाँ कंस्ट्रक्शन कंपनी रजिस्टर कराई और भिकारी को पचास फ़ीसद का हिस्सेदार बनाया और सरकारी ठेके लेने शुरू कर दिए वो दोनों मिलकर काम करते थे क्लर्क ठेका लेता था और बेकारी काम करवाता था ये कंपनी मज़दूरों को तीन वक्त का खाना देती थी कंपनी चल पड़ी क्लर्क और बेकारी दोनों अमीर हो गए ये दोनों बुज़ुर्ग को हर साल हज पर भिजवाते और शाम के वक्त बिकारियों को रोक कर उन्हें बादशाह बनने का नुस्खा बताते थे ये कंपनी आज भी कायम है इसमें अब क्लर्क और बिकारी के बच्चे काम करते हैं ये कंपनी तीस रुपए के सदके से शुरू हुई ये अब तक दर्जनों लोगों को बादशाहों जैसी ज़िंदगी दे चुकी है मैं जाती तौर पर ऐसे बीसियों लोगों से वाकिफ़ हूँ जो जाहिल भी हैं नालायक भी और गैर मुहतात भी लेकिन उन पर अल्लाह ताला का करम बरसता रहता है मैंने जब भी तहक़ीक की मुझे इस करम के पीछे सदका और खैरात मिली ये दिल के सखी और हाथ के खुले हैं मैंने एक और चीज़ भी मुशाहिदा की इंसान अगर सदका करे और साथ ही आजी इख्तियार कर ले तो दौलत भी मिलती है और इज्जत भी क्योंकि जिस तरह खुशहाली का ताल्लुक सदक़े से है बिल्कुल इसी तरह इज्जत आजी से वाबस्त है आप जितना झुकते जाते हैं आपकी इज्जत में उतना इजाफा होता जाता है अल्लाह पाक आपको मुझे आजी सारी जैसी ज़िंदगी नसीब फरमाए आमीन सुम आमीन